बस छोटी जी वीडियो बनाना आई सी बाहर मैं। किवें सुनसान पई है, एक दो कारां हैं जिहड़ियां जा रही ने। अज सिर्फ तुहानू यही दिखाना ही है मैं, होर कुछ नहीं दिखाना इस वीडियो विच। आ देखो किवें पे हैं बूट। माड़ा ही हाल हो रहा, फिर भी लोग इस विच तुर रहे हैं, अपने घरों बाहर निकल रहे हैं। देखो दूर तो कोई बंदा आ रहा है, कारां चल रही ने, ऐदा दा कुछ नहीं है, तुसी देख सकते हो। आप वो देखी में हिल रहे ने। देखो लोग फिर भी वाक कर रहे ने, आ रहे ने अपने डॉग्स नू लेके, क्योंकि उरे कोई काम रुकदा नहीं हैगा। मगर ज़्यादा वड्डा आंदा है ना, तूफान आंदा, जिवें बर्फ का तूफान आना हुंदा है ते स्कूल बंद हो जाते हैं। मैडमां जिहड़ियां इंफॉर्मेशन कर दिंदियां कि टैक्स कर दिंदियां ने मैसेंजर विच कि अज नहीं, अज स्कूल बंद है, तो लोग अपने घर च बहना पसंद करते हैं। आ देखो आज कुछ नहीं है, बस अज मैं सिंपल जी वीडियो ही बना रही हैं कि तुहानूं दिखा रही है कितना बुरा हाल होंदा है जदों स्नो पैंदी है या वो आंदा है तूफान आंदा है बर्फ का, तो बहुत बुरा हाल होंदा है साडे उरे। मगर साफ करन आ जाते हैं, जिहड़े ट्रक होंदे हैं बहुत वड्डे वड्डे, वो साफ करन आने हैं, मगर बुरा हाल तो होंदा ही है ना। आ देखो किदा है, वो देखो अपने लगता डोगी नू चक लिया, मेरे तो दिख नहीं रहा क्योंकि बर्फ बहुत पै रही है। वो देखो सामने वाली दी विंडो देखो तुसी, उन्हें अपने कुत्ते नू चक लिया अपनी गोदी विच, डॉग नू। ते देखो और देखो डॉग नू चक के लेके आ रहे हैं अपनी गोदी विच। डॉग नू ठंड लग गई ना। वो गोदी विच लेके जा रहे हैं। चलो हम मैं चलती हाँ, ठीक है, बाय। तुहानू जो दिखाना सी मैं दिखाता। इधर तो दिखाई नहीं हो रहा क्योंकि इधर दी हवा है ना मेरे मुंह ते गिरती है सारी आके, इधर तो दिखा नहीं हो रहा मैनू। हवा इधर दी है ना, मेरे मुंह ते आके गिरती है सारी स्नो, मेरी आईज बंद हो जाती हैं। देखो किवें आ रहे ने लोग। मैं आगे भी जा सकती हूँ मगर मैंने जाके की करना, सामने इवें सारे कितने यही हाल है, सेम है। देखो दूर तो दूर तक नहीं दिख रहा है, इन्नी स्नो पै रही है। मैं कहा चलो तुहानू दिखाना चाहिए, तो मैं थोड़ी जी छोटी जी वीडियो बना दा तुहाडे लई मैं, तो मैंने कहा चलो बनानी चाहिए है वीडियो। वो
वो देखो किमें आ रही है बेचारी तुर के। चलो मैं हुण चलदी हां। आ देखो बेचारी किमें तुर रही है, देखिए। तुरना बहुत औखा है ना स्नो बीच। चलते हैं हम। ये पिछला पासा दिखाता अपना मैं किदा पई है स्नो। देखो बहुत स्नो पै रही है। चलो पीछे दे भी बनाती है अपने।